हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दीपाली की किचन। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक मिठाई जो कि आप दिवाली पर बना सकते हो। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये छेना बनाया है। मैंने इसको हल्का सा दबा के रख दिया था जिससे कि इसके अंदर से एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और ये मिठाई बहुत ही जल्दी और अच्छी बन के तैयार होती है। और आज हम बना रहे हैं चमचम। तो इसको मैं इस तरीके से तोड़ लूँगी और आपको ये बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ। आपको घंटों इसे हाथ से घिसने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसे हम इस तरीके से तोड़ कर ना ग्राइंडर जार के अंदर डाल देंगे और इसको हम ग्राइंडर जार के अंदर ही ग्राइंड कर लेंगे। और हमें इसे मुश्किल से 10 से 20 सेकंड ही ग्राइंड करना है। और ये एक ही डायरेक्शन में चलता है ना, तो हमारे चमचम बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं। तो अब इन्हें ग्राइंड कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इसे पल्स मोड पर ग्राइंड कर लिया है और हमारा जो छेना है ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और चिकना हो गया है। इसका दाना जो है वो बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हुआ है। तो इसे हम एक प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसके अंदर यहाँ पर मैं 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ, हाफ टी स्पून इसमें घी ऐड कर रही हूँ मैं। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा खाना सोडा ऐड करेंगे, 1 पिंच। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें इसे सॉफ्ट हाथों से ही मिक्स करना है क्योंकि हमारा जो छेना है वो हमने पहले ही अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। तो वो ऑलरेडी जो है ब्लेंड हो गया है। तो हमें हल्के हाथों से सभी चीज़ों को मिक्स करना है। और फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और इस तरीके से अगर आप अपने चमचम बनाएंगे ना तो आपके चमचम बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बन के तैयार होंगे और बहुत जल्दी बनेंगे और आपको घंटों इसे मसलना भी नहीं पड़ेगा हाथों से और बहुत जल्दी रेडी हो जाएंगे। तो अब हमारा डो है जो तैयार हो गया है। तो इसे हम अच्छे से, देखिए कितना सॉफ्ट है, रख देते हैं और इसके हम चमचम बना लेते हैं। और मैं यहाँ पर नॉर्मली जो ओवल शेप के चमचम होते हैं वही बना रही हूँ। आप चाहें तो राउंड बना सकते हैं या आप चौकोर बना सकते हैं। आप अपनी पसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं। अब मैं इसी तरीके से बाकी के भी बना लूँगी। और इस दिवाली पर आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए चमचम की। तो ये बहुत ही आसान भी है और बहुत कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है। और अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तब भी आपके चमचम जो है वो बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। तो हमारे जो चमचम है वो सभी रेडी हो गए हैं। तो हम इसके लिए चाशनी बना लेते हैं। तो मैं गैस के ऊपर कढ़ाई रख देती हूँ। अब यहाँ पर मैं 1 कटोरी चीनी ऐड कर रही हूँ। अब 1 कटोरी चीनी में 3 कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप 1 कटोरी चीनी की जगह पर आप 1.5 कटोरी ले सकते हैं। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देंगे और अच्छे से इसमें उबाल आने देंगे। अब हमारा जो चाशनी है वो बॉयल हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम अपने सारे चमचम ऐड कर देंगे और पानी का जो उबाल है वो कम नहीं होना चाहिए, वो प्रॉपर रहना चाहिए, तभी हमारे चमचम अच्छे बनकर तैयार होंगे। अब मेरे सारे जो चमचम हैं वो मैंने इसके अंदर असेंबल कर दिए हैं और इसे हमें 15 मिनट तक इसी तरीके से पकाना है। तो 5 मिनट के लिए हम इसे बिना ढके पकाएंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएंगे। लेकिन हमें इसे प्रॉपर नहीं ढकना है, हल्का सा हमें स्पेस रखना है बाहर हवा निकलने के लिए। तो अब हमें 15 मिनट हो चुके हैं। अब हमारे चमचम जो है वो अच्छे से पक चुके हैं और देखिए कितने अच्छे से उबाल आ रहा है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। जब तक हमारे जो चमचम है वो ठंडे होंगे तभी हम इन्हें सर्व करेंगे। और देखिए कितने सॉफ्ट और अच्छे बन के तैयार हुए हैं। अब हम गैस की फ्लेम जो है वो बंद कर देते हैं और इन्हें ठंडे होने देते हैं। ठंडे होने के बाद इन्हें हम सर्व कर लेते हैं। अब ये ठंडे हो चुके हैं लेकिन अभी ये पूरी तरीके से ठंडे नहीं हुए हैं, अभी भी हल्के से गर्म है। पर मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ। अब हमारे चमचम जो है वो सर्व हो चुके हैं। तो बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी में आपके लिए क्या लेकर आऊँ।